अस्थमा के ट्रीटमेंट और प्रिवेंशन के लिए खांसी यानी कॉफ, वीजिंग, ब्रीथलेसनेस, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, टाइटनेस इन चेस्ट। प्रोडक्ट इंफॉर्मेशन। ये रेस्क्यूज अस्थमा के सिम्टम्स जैसे वीजिंग और शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ को प्रिवेंट करने में इस्तेमाल किया जाता है। ये ब्रोंकियल अस्थमा पेशेंट्स में इन्फ्लेमेशन को रिड्यूस और मैनेज करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है।